खांसी से छुटकारा पाने के उपाय नंबर 1, गर्म पानी में नमक मिलाकर गरारे करने से गले की खुजली और सूजन कम होती है, जिससे खांसी में राहत मिलती है। नंबर 2, हनी को गर्म पानी में या फिर अदरक के रस में मिलाकर पी सकते हैं। नंबर 3, तुलसी के पत्तों को गर्म पानी में डालकर चाय की तरह पीने से खांसी में आराम मिलता है। नंबर 4, मोलेठी या फिर सौंठ को गर्म पानी में डालकर चाय की तरह पीने से खांसी में राहत मिलती है। नंबर 5, गिलोय के रस का सेवन करने से खांसी में राहत मिलती है। नंबर 6, हल्दी वाला दूध पीने से खांसी में आराम मिलता है। नंबर 7, खूब पानी पीने से गले में नमी बनी रहती है और खांसी में आराम मिलता है। नंबर 8, सूप पीने से गले को आराम मिलता है और खांसी में राहत मिलती है। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।